यहाँ टाइपिंग टेस्ट होने वाला, जैसे देख सकते हैं 4 लोग हैं, एक पीछे कैमरे के पीछे खड़ी है। तो इधर कैमरा दिखाइए। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं रिव्यू करने पे, ये देखिए इतना है ना, इसको टाइमर सेट इसमें होगा और चेक किया जाएगा कौन कितने कम सेकंड में। तो यहाँ सबसे पहले रिया आ चुकी हैं, ठीक है। ये देखिए मैंने टाइमर स्टार्ट कर दिया है। रिया नाउ टाइम स्टार्ट्स नाउ। और यहाँ है क्या, इस पर देखना नहीं है, ठीक है। ये देखिए एकदम करेक्ट होता है, स्टॉप। तो रिया ने कंप्लीट किया है 12 सेकंड में। सो रुचि का भी स्टार्ट हो गया। चलो रुचि, रुचि ने 17 सेकंड में जा रहे हैं। प्लीज डोंट। ही इज द विनर। सब टिकू की बारी। ये अभी बचे हुए हैं, पर इन्हें आता जाता कुछ नहीं है, इसलिए इनके पांडे आ चुके हैं। चल जल्दी स्टार्ट। सो ये 56 सेकंड में कंप्लीट किया है। करते रहते हैं तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब।